सरप्राइजली आई नहीं। बिकॉज मैं ना नाम बताना नहीं चाहती। अच्छा, ये बताना नहीं चाहती। द डेजर्ट। इट्स कमिंग प्रियंका। Okay, I'm going to do it, but I can't see. मुझे दिख ही नहीं रहा। Okay, I saw it. Now, Go for it. How's the taste? it's pungent. मिंट प्रॉपर मुझे टैंगी वाला फ्लेवर आ रहा है। Citrus? बहुत ज्यादा सिट्रस हुआ और मतलब एक एक चीज ना प्रॉपर मेरे माउथ फील कर पाया है। It's like a blast. मजा आ रहा है। ऐसे फूटता है। Oh my god. Oh my god, I'm too excited. But मछली देख के तो मन तुम्हारा लंच आ गया। मन बारिश हो गया। हाय गाइस, आज हम आ गए हैं एरोसिटी और मैं प्रियंका के बिना ही अपनी ओपनिंग कर रही हूँ। प्रियंका बहुत बिजी चल रही है आजकल, मेरे बिना ही स्ट्रीट फूड। एक मिनट, मेरे आ गई स्ट्रीट फूड मतलब ठीक है, लेकिन बर्पिंग गर्ल्स में बिना मेरे कैसे शुरू कर सकती हूँ? चलो चलो, ये आ गई है। मेरे बिना स्ट्रीट फूड खा रही थी बहुत ज्यादा, लेकिन आज मेरे साथ आई है खाना खाने के लिए। ओवर टू यू प्रियंका। सो व्हाट आर वी डूइंग? सो आज ना हम लोग ओहिनी आए हैं एरोसिटी। मैं आज देखो एरोसिटी में ना फर्जी कैफे लेकर आई हूँ, लेकिन अब तू मुझे बता कि हम लोग ये फर्जी कैफे तो इतने सारे हैं, लेकिन हमने एरोसिटी वाले ही क्यों ऑप्शन चूज किया था? So फर्जी कैफे दिल्ली वालों को तो पता ही होगा, इट्स अ वेरी फेमस आउटलेट एंड इट्स एवरीवेयर, बट वी चोज एरोसिटी क्योंकि बहुत कुछ अनलॉक हो रहा है और अगर आप एयरपोर्ट से बाहर आ रहे हैं या गुजर रहे हैं तो आप एरोसिटी में डेफिनेटली ड्रॉप इन कीजिए। एंड सबसे ज़्यादा जो यू नो वन ऑफ द बेस्ट चॉइसेस ये लोगों के लिए होने वाला है वो है गुड़गांव के लोगों के लिए। तो आप थोड़ा सा सेक्टर 29 से बाहर निकलिए और एरोसिटी आके यू नो फर्जी कैफे डेफिनेटली ट्राई करिए। बट मुझे नहीं पता व्हाट टू एक्सपेक्ट फ्रॉम दिस प्लेस ऑनेस्टली। आई विल टेल यू, फर्जी कैफे वैसे ना अपने फ्यूजन खाने के लिए बहुत ज्यादा फेमस है। सो मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ। ओहिनी फ्यूजन साउंड्स गुड, लाइक फ्यूजन इज फॉर एवरीबॉडी एंड इट्स आल्सो नॉट फॉर एवरीबॉडी। यहाँ पे बहुत अच्छा एम्बियंस है पीछे और अंदर भी इनका सीटिंग अरेंजमेंट इज रियली नाइस। दिस इज अमूश बूश। अमूश बूश आपको एपेटाइजर से पहले यहाँ पे मिलेगा, which is basically yogurt curd base and refreshing होता है बहुत ज़्यादा, so you can try that। एकदम सब कुछ अच्छा अच्छा आपको फील हो। अच्छा आपको फील हो। What is the name of the dish? Crumbed Chicken Pakora। Crumbed Chicken Pakora। चिकन आ गया है, प्रियंका एक्साइटेड हो गई है। Because I love chicken। फिंगर शेप्ड और इसके अंदर जो है मिंस चिकन है और बहुत अमेजिंग स्पाइसेस भी होने वाले हैं एंड इट्स लाइक बैटर्ड फ्राइड, इट्स क्रंची और इफ यू लुक एट इट इट्स लाइक अ फिंगर शेप। या और इसके ऊपर क्या है प्रियंका? मेयोनीज। Let's try and we also have some onion chutney because Indians can't go without chutney। Onion। चाहे वो चिकन हो या वेज हो, chutney is a must guys। So we have and I'm going to like put it over my finger। chicken finger, it's dripping down and I can't wait to take it in my mouth। Try करना। और अब मैं इसको ट्राई करने जा रही हूँ प्रियंका से पहले। How's the taste? पर इतना क्रंची है that it makes for a great nugget, like it's a nice finger shaped nugget that you can have। बहुत अच्छा है, बहुत delicious। It's really nice। How do you say it in Hindi? It's really nice। अति उत्तम। स्वाद अनुसार मजा आ गया। स्वाद अनुसार नमक। ड्रिंक्स इतनी मतलब प्रॉपर वो नाइट्रोजन के साथ थी, फिर चिकन जिस तरह से प्रॉपर प्लेसिंग था वो दिखने में लग रहा है कि यार आई वांट टू ट्राई दिस। बहुत अच्छा है। ये क्या है? ये बेसिकली है पुल्ड फिश और रॉ बनाना फ्रिटर्स।
और जैसे आपको कॉम्प्लिकेटेड लगा सुनने में, बेसिकली इट्स अ फिश बेस, फिश का डिश है और मस्टर्ड फ्लेवर है और बनाना, रॉ बनाना फ्रिटर्स इज द बेस बेसिकली। तो मैं एक बार ट्राई करके आपको बताती हूँ कि मुझे फ्लेवर्स कैसे अच्छे लग रहे हैं। मैं ना फर्स्ट टाइम फिश ट्राई कर रही हूँ, इसलिए मैं थोड़ा बहुत नहीं डरी हुई हूँ। ये झूठ है, मैंने कभी फिश नहीं, वो एक बार वो जरा सा इट्स लाइक अ माउथफुल इज व्हाट आई वुड लाइक टू से, है ना? क्योंकि दाल चावल के साथ इतना बड़ा फ्यूजन है, तो प्लीज आई रियली होप अच्छा हो। Like a nice ball, and it has papad with nice chutney also, so it's like a wholesome. Green chutney, mayonnaise. Okay, you have to take it in pura. Okay, ready? 1, 2, 3, go. After like 2 minutes of chewing this ball, आपको समझ आता है कि yes, दाल चावल है अंदर। बट आई एम हैप्पी, दाल चावल के साथ जो फ्यूजन हुआ है ना, इट्स अमेजिंग, अप टू द मार्क। डिलीशियस। सो गाइस, अभी हमारे पास एक लंदन बड़ी का टेलीफोन हाँ। बूथ आ गया है, द फेमस लंदन टेलीफोन बूथ। टेलीफोन बूथ्स जो होते हैं वो बेसिकली हमारे सामने है। I really want to take this at That's home. very nice. She wants to take this home. What? Specify. What do you want? ये ऐसे भी टेलीफोन बूथ। On every level, on every course, there's a surprise waiting for हाँ। you, and it won't disappoint you. I can say that. So Priyanka, would you like to try this? Yes, please. Goes on her plate. Tangy tomato gravy of the fish. Ghee rice, जीरा राइस, जीरा राइस और फ्लेवर्स बहुत अच्छे हैं। जैसे मैंने बोला, कंफर्ट फूड चाहिए आपको एक नए अंदाज में, तो फर्जी ज़रूर आइए। बहुत डिलिशियस खाना है, लाजवाब खाना है। बहुत हिंदी बोल रही हूँ मैं, सरप्राइज। मैं एग्जैक्टली यही आपको बोलने बताओ। वाले थी। एंड मैं एक बात कहूँ, मैंने इतनी बड़ी फिश का पीस खाया है, एंड ऑन अ वेरी सीरियस नोट, मुझे बहुत पसंद आया है, बहुत पसंद आया है। So is it right कि फर्जी ने आपको फिश खाना सिखा दिया? हाँ एग्जैक्टली, मतलब आज से अगर मैंने खाना शुरू किया है तो थैंक्स टू फर्जी। सो गाइस, अब हम लोग ना एक ऐसे पार्ट पे आ गए हैं जो मैं ओहिनी को एज अ गिफ्ट, एज अ सरप्राइज देना चाह रही हूँ। लेकिन What more after this, I wonder. But Yes. let's see what more. What is it? But मैं नहीं बताऊंगी क्योंकि उसके लिए ना हमें अंदर जाना होगा। सो हम अंदर चलते हैं, चले? you must. This is the best thing. The crust गरम of गरम nut- चॉकलेट, क्रंची नट्स वगैरह और आइसक्रीम ठंडी ठंडी, तीनों जब मेल्ट हो रही ना मुंह में, क्या स्वाद आ रहा है। प्रियंका ने बहुत अलग अलग तरीके से आपको एक्सप्लेन कर दिया है कि इसके एलिमेंट्स क्या क्या है। There's a crunch, there's chocolate और वनीला आइसक्रीम। वनीला आइसक्रीम। इट्स परफेक्ट, बहुत अच्छा होलसम डिजर्ट है और जो इसका प्रोसेस है वो भी आपको बहुत ज़्यादा एंगेज करेगा। मतलब इतना इंटरेस्टिंग लग रहा था ना वो बना रहे थे प्रॉपर उसको, बहुत अमेजिंग है। I love it. I'm not gonna speak now. Sorry. इसकी तौहीन होगी फिर। बहुत फ्लेवर आ रहा है, फ्लेवर तो है, मुझे मजा आ रहा है यार बहुत। Gives you a high. मीठा gives you a high. I am feeling it. क्लोजिंग नहीं देनी। इसमें मुझे लगता ही नहीं कोई रिजेक्ट करने वाली बात होनी चाहिए। सो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। बिल्कुल मेरा और बोलने का मन नहीं है क्योंकि ये बहुत यम है। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब। बाय। मुद्दे की बात ये है, मुद्दे की बात दीजिए हाँ। क्योंकि ये बहुत डिलिशियस है। आप लोग भी खाइए फर्जी कैफे आके। Aerocity. Yes. Farzi Aerocity. Like I told you, there are lots of Farzis, but you have to come to the Aerocity one क्योंकि ये tried and tested है. हाँ। By the Burping Girls. By the Burping Girls. So please guys come and have this delicious chocolate dome. अगर आप और कुछ खाए ना खाएं, ये जरूर खाएं. Exactly. कुछ और खाना मत खाना, ये जरूर खाना। Stop for the chocolate dome at Farzi Aerocity. You will love it. You will Bye love guys. ABP न्यूज़ आपको रखे आगे।